तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। आप सभी का स्वागत है कोकोडॉग वर्ल्ड में। तो आज ये पेट शॉप का वीडियो सोचा आप सभी के लिए बना दें कि इसलिए गए थे कुछ सामान लेने अपने डॉग के लिए, तो इसलिए ये वीडियो बनाते हैं। ये मछली हो गई, सारी फिश, ये सब एक्वेरियम में जो हमारे गोपालगंज का पेट शॉप है उसमें अच्छे से अवेलेबल है। आप किस्म किस्म का देख सकते हैं सब मछली। ये सब एक्वेरियम का सामान है, कछुआ वछुआ खाना, मछली का खाना, कुछ साफ करने वाला एक्वेरियम। ये सब एक्वेरियम का आइटम जिन भाई के पास एक्वेरियम चाहिए सब गोपालगंज में ले सकते हैं। जितने गोपालगंज के भाई हमारे हैं तो पेट शॉप में जाकर देख सकते हैं। ये डॉग फूड हो गया। अब वीडियो में बने रहे कि इसलिए वीडियो में बहुत अच्छी, लास्ट में हम आपको जो गए थे तो वहाँ पे पेट शॉप में तो एक फीमेल थी, उसके पप्पी हुए थे वो भी वीडियो में कैप्चर होते, बने रहे, लास्ट में वीडियो दिखाते। ये रहा एक्वेरियम। ये सब डॉग फूड है, डॉग ट्रीट है, कुछ कैल्शियम सप्लीमेंट है। ये सब जिसके पास डॉग होगा वो ले सकते हैं। गोपालगंज के जितने भी हैं जाकर नियर अबाउट लाइन जिम के बगल में पुलिस लाइन रोड, ये सब उसके लीज है। एक्वेरियम वाला पत्थर हो गया, ये सब आप ले सकते हैं। सब कुछ आइटम अवेलेबल है पेट शॉप में। ये फूड हो गया। ये रहा डॉग। तो देख सकते हैं, क्वालिटी बताइए कमेंट करो कैसा लगा था क्वालिटी। देखिए मीडियम कोट की फीमेल है।